एक हरे भरे जंगल के भीतर 4 दोस्त रहते थे। रानी, आग की तरह नारंगी रंग की धारियों वाली साहसी बाघिन, टुक-टुक, इंद्रधनुष के हर रंग में चित्रित चोंच वाला तोता, बुलबुला एक चंचल हाथी था जो अपनी सूंड से फव्वारे की तरह पानी छिड़क सकता था, और शैली, बुद्धिमान बूढ़ी सुस्त स्लोथ थी जो सबसे ऊंचे पेड़ों से उल्टा लटक सकती थी। उनके दिन रोमांच से भरे हुए थे। रानी अपनी शक्तिशाली छलांगों के साथ छिपे हुए रास्तों के पार रोमांचक ट्रैक पर उन्हें रास्ता दिखाती हुई चला करती थी। टुक-टुक अपनी दूर तक देखने की दृष्टि के साथ रसदार फलों की खोज करता था और उन्हें खतरे के करीब आने के बारे में चेतावनी देता था। बुलबुला हाथी अपनी ताकत के साथ गिरी हुई शाखाओं को साफ कर देता था और उनके तने का उपयोग मिट्टी के तालाब बनाने के लिए करता था ताकि वे ठंडे हो सकें। और शैली, हालांकि धीमी थी, पर वह समूह में सबसे चतुर थी। वह जंगल के रहस्यों को जानती थी, सबसे अच्छे छिपने के स्थान, सबसे स्वादिष्ट पत्ते और सबसे प्राचीन कहानियां सब पता थीं। एक झुलसा देने वाली दोपहर, जब वे एक विशाल बरगद के पेड़ के नीचे झपकी ले रहे थे, तो टुक-टुक घबरा गया। मुसीबत, मुसीबत, शिकारी आ रहे हैं। दोस्त हरकत में आ गए। रानी अपने मौन कदमों के साथ जांच करने के लिए और करीब आती है। वह सब देखकर चिंतित होकर लौटी। वे 2 हैं, उसने बताया। वे बंदरों के लिए जाल बिछा रहे हैं। बुलबुला गुस्से में बुरी तरह जोर से गरजता है। हम उन्हें किसी को चोट पहुंचाने नहीं दे सकते। शैली की आंखें सोच में डूब गईं। वह अंत में बोली, हमें एक योजना की जरूरत है। रानी, तुम उन्हें जोर की दहाड़ से डरा सकती हो, लेकिन हमें पहले उनका ध्यान भटकाना होगा। योजना को अमल में लाते हुए टुक-टुक आगे उड़ गया, शिकारियों को परेशान करते